तो गाइज़ ये है वो डिज़ायर जिसका एक्सीडेंट में बम्पर टूट गया है, हेडलाइट डैमेज है और फेंडर डैमेज है, ये बम्पर ब्रैकेट टूटा हुआ है। तो यही सब चेंज करेंगे अब इसका। तो इसको अंदर लगाते हैं, बम्पर इसका अंदर पड़ा है और बाकी सामान भी जो है वो अंदर पड़े हुए हैं। तो अभी लगाते हैं इनको और फिर करते हैं डेंटिंग पेंटिंग। तो अभी गाड़ी आ चुकी है अंदर प्लेटफॉर्म पर और राहुल भैया लग गए अपने काम पे। अभी हेडलाइट खोलेंगे, फेंडर खोलेंगे और नया फेंडर लगाएंगे। उसके बाद में कलर होगा उस पर। तो देखते हैं कैसे कर रहे हैं काम।
गाइस ये स्विफ्ट का सामान आ चुका है, जो अपने पास डिज़ायर आई हुई है उसका सामान, जो इंश्योरेंस से क्लेम हो रही है। उसकी हेडलाइट डैमेज थी, हेडलाइट आ गई है। बम्पर का ये ब्रैकेट डैमेज था, ये ब्रैकेट आ चुका है। फेंडर डैमेज था, वो आ चुका है। और फेंडर लाइनिंग डैमेज थी। तो ये सारा सामान आ चुका है। अभी इस सामान को लगाएंगे हमारे राहुल भैया। गाइस अभी फिटिंग्स चालू हो गई है। ये हमारे विकास भैया कर रहे हैं इसको, राहुल भैया सॉरी, फिट कर रहे हैं। फेंडर लगा दिया है। अभी पैनल पर सरफेसर डल चुका है। सरफेसर के बाद में इसकी घिसाई हो रही है और घिसाई के बाद में इस पर कलर डालेंगे शराब भाई। देखते हैं कैसे कर रहे हैं काम। अभी हेडलाइट लगा दी है, फेंडर लगा दिया है, अब बस बम्पर लगना बाकी है। उसके बाद गाड़ी फ्री है। अभी बम्पर इधर फिक्सिंग चल रही है उसकी। अभी बम्पर पर ग्रिल्स, फॉग लैम्प कवर और बाकी सारी फिटिंग कर रहे हैं राहुल भैया।
और ये बम्पर पूरा फिक्स हो चुका है, सारी ग्रिल्स, फॉग लैम्प कवर और सारी फिटिंग लग चुकी है। अब इसको गाड़ी में लगाना बाकी है, तो ये इस गाड़ी में लगेगा। उसके बाद में गाड़ी कंप्लीट री इंस्पेक्शन करके गाड़ी कस्टमर को दे दी जाएगी। तो गाइस गाड़ी हो गई है, देखिए कंप्लीट। ये फेंडर लगा दिया है, बम्पर लगा दिया है, ग्रिल व्रिल सब फिटिंग हो चुकी है। अब इस गाड़ी की होनी है वॉशिंग। तो वॉशिंग होने के बाद में इसका री इंस्पेक्शन करने के बाद गाड़ी को दे दिया जाएगा कस्टमर को। तो आप भी अपनी गाड़ी का काम करवा सकते हैं इंश्योरेंस से। किसी भी कंपनी का इंश्योरेंस हो आपका, वो आपका यहाँ पर काम हो जाएगा। और गाइस चैनल को आप सब्सक्राइब करिए ज़्यादा से ज़्यादा, अगर आपको व्हीकल के बारे में नॉलेज चाहिए तो। गाइस गाड़ी हो गई है कंप्लीट, ये देखिए चारों तरफ से बिल्कुल इसको चमाचम कर दिया है। और अभी मदन जी ने अंदर से भी इसको क्लियर कर दिया है। और ये था वो कोना जहाँ से एक्सीडेंट हुई थी।